अरे ये क्या, ये तो एक्सीडेंट हो गया है। ये देखो, हेलीकॉप्टर का, ट्रक का, टैक्सी, ऑटो का। हो, चलो हम इस सभी को ठीक करना पड़ेगा पहले। ये देखो, ट्रक के ऊपर और एक ट्रक चढ़ गया है। हो, कितना खतरनाक एक्सीडेंट हुआ है। चलो इस जेसीबी की मदद से हम इस सभी को ठीक करेंगे। चलो पहले इसको पहले ठीक करते हैं। ये क्या, ओहो, ये देखो कितना अच्छा स्कूटी है। चलो इसको भी पार कर देते हैं पहले। ये देखो, ये स्कूटी पार्क हो गया। वाह, वेरी नाइस। और देखते हैं, चलो चलो, हमारा जेसीबी को लेके चलते हैं। इस ट्रक को नीचे लाना पड़ेगा हमको। चलो जेसीबी हमको मदद करो, इस ट्रक को हम नीचे लाएंगे। ये देखो, जेसीबी हमारा मदद किया। वाह, ये ट्रक तो नीचे हो गया। थोड़ा पीछे भी कर लेते हैं। ओहो हो, लेकिन ये ट्रक ख़राब हो चुका है। इस ट्रक को हमको जेसीबी की मदद से लेके पार्किंग करना पड़ेगा। ये देखो, हम पार्किंग करेंगे अभी। वाह, वेरी नाइस। चलो, अरे ये क्या, इसका सूंड तो नीचे चला गया था, नहीं हुआ। और एक बार देखते हैं। चलो हम इसको पुश करके लेके जाएंगे। ये देखो, जेसीबी कैसे पुश करके लेके जा रहा है। वाह, वेरी नाइस। जल्दी जल्दी सब्सक्राइब करो चैनल को। हो। चलो पहले फिर किसको करना पड़ेगा हमको ठीक। चलो इस मिक्सर ट्रक को हम ठीक करेंगे। ओहो, कितना अच्छा मिक्सर ट्रक है। देखो, ये गिर गया है। ओहो हो, वेरी बैड। ड्राइवर कैसा है? ड्राइवर भी अच्छा होगा। ये देखो, जेसीबी फिर से इसको ठीक कर दिया। वाह जेसीबी, थैंक यू। ये देखो कैसे ठीक कर रहा है अभी। इसको भी लेके जा रहा है। वाह, ये देखो, धीरे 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 जेसीबी लेके गया। चलो इसको हम इसमें पार्किंग कर देते हैं। हो, वाह, बम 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 बम। ये क्या, चलो हम पीछे से लेके जाएंगे, नहीं तो हम इसको ठीक नहीं कर सकते। ये देखो, अभी हम पीछे से इसको ठीक करना पड़ेगा। और एक ट्रक को नीचे लाना पड़ेगा। ये ऑटो के ऊपर चढ़ गया था। वाह, वेरी नाइस। चलो इसको भी हम पार्किंग में लगा देते हैं। ये देखो, पार्किंग में लग गया है। ये देखो, हमारा ऑटो कितना क्यूट ऑटो है। ये देखो, टैक्सी भी वो ठीक हो गया। वाह, ये तो सीएनजी ऑटो। देखो साइड में भी लिखा हुआ है। अरे ये क्या, इसमें तो आई लव माई इंडिया लिखा हुआ है। वाह, जल्दी जल्दी सब्सक्राइब कर दो। ये देखो, हेलीकॉप्टर भी ठीक हो गया। वाह, चलो हेलीकॉप्टर को हम इसको उड़ान भरते हैं। ये देखो, उड़ान भरेगा अभी। वाह, ये देखो, टेकअप कर रहा है हेलीकॉप्टर। चलो हेलीकॉप्टर तो टेकअप कर लिया। और देखते हैं। अरे ये क्या कर रहा है छोटा बच्चा? इस ट्रक के सामने क्या कर रहा है? चलो इस ट्रक की मदद से हम इसको लेके जाएंगे इधर से। वाह, चलो इसको हम इसके ऊपर बैठा देते हैं। लेकिन ये तो बाजा नहीं बजा रहा है। बाजा पकड़ा है लेकिन बाजा नहीं बजा रहा है। चलो बाजा बजाओ। ये देखो, बजाने लगा। चलो हम इसको भी लेके जाएंगे। कितना खुश हो रहा है, देखो। वाह, वेरी नाइस। हो, कितना अच्छा बाजा बजा रहा है। ओ वाह, ये देखो, हम इसको फिर से घुमाने के लिए लेके जाएंगे। ये देखो, फिर से बाजा बजाया। धीरे धीरे लेके जाएंगे। जल्दी जल्दी सब्सक्राइब करो चैनल को। बाय।